हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मोबाइल ज्ञान एक्सप्रेस। फ्रेंड्स, मेरे पास ये एक आईटेल का कीपैड मोबाइल फ़ोन है। इसका हम स्पीकर चेंज करने वाले हैं इस वीडियो में। तो आपको स्टेप बाय स्टेप इसको फॉलो करना होगा और आप इसका स्पीकर आसानी के साथ चेंज कर लेंगे, मुझे ये पूरी उम्मीद है। तो ये देख सकते हैं आप, इसका जो है स्पीकर ख़राब हो गया है, इसमें कोई भी साउंड सुनाई नहीं दे रही है। अगर आप इसको लेकर किसी भी मोबाइल की शॉप पर जाएंगे, शॉपकीपर आपसे 100 से 150 रुपये तक ले सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि प्रोफाइल में जाके कि आपका जो मोबाइल फ़ोन है साइलेंट मोड पर एक्टिवेट तो नहीं है। उसके लिए प्रोफाइल में जाके आपको चेक करना होगा, वहाँ पे आप देख लें अच्छे से और इसकी साउंड वगैरह का वॉल्यूम भी चेक कर लें। और जब भी साउंड ना आए तो फिर इसको आप समझ सकते हैं कि इसका जो स्पीकर है वो ख़राब हो चुका है। तो उसको बड़ी ही आसानी के साथ आप घर पर ही चेंज कर सकते हैं और उसको रिपेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों, ज़रूरी नहीं उसको चेंज ही करना पड़े। सबसे पहले आप उसको खोल कर देख लीजिए तो क्या प्रॉब्लम है, वो खोलने के बाद ही पता चलेगा। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो स्टेप बाय स्टेप आप आसानी के साथ इसका जो कीपैड मोबाइल फ़ोन के जो स्पीकर होते हैं चाइना के, वो सभी को आसानी के साथ चेंज कर सकते हैं। आपको इस तरह से आप देख सकते हैं, नाखूनों की मदद से हल्के हल्के चारों तरफ से इसको खोल लेना है। आप यहाँ पे ओपनर का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर किसी टूल्स का भी मदद ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसका जो पैनल है ऊपर का वो हटा दिया हैगा। अब ये इसकी डिस्प्ले है। दोस्तों, वाज़े दफ़ा ये डिस्प्ले इसके ऊपर चिपकी हुई होती है, तो आपको एक कड़क पन्नी से ग्लू की सहायता से इसको हल्के हल्के छुटा लेना है। तो यहाँ पे ये इसका देखिए रिंगर लगा होता हैगा। इसमें एक ही रिंगर होता है स्पीकर, ईयर स्पीकर का, और जो होता है गानों वाला उसका भी एक ही इसका रिंगर होता है। आप देख सकते हैं इसका एक जो वायर है दोस्तों वो टूटा हुआ है। तो मुझे यहाँ पे पूरी तरह से मैं श्योर हो चुका हूँ कि जो इसकी जो साउंड की प्रॉब्लम है दोस्तों, इसी वजह से है। यहाँ पे हमें स्पीकर चेंज नहीं करना होगा, हम इसको इसी रिंगर को रिपेयर कर देंगे, क्योंकि ये दोस्तों इसका ओरिजिनल रिंगर है और इसकी साउंड क्वालिटी भी अच्छी है, इसलिए हम इसी को रिपेयर कर देंगे। और अगर दोस्तों आप इसको लेके किसी शॉप पे जाएंगे तो आपसे 100 से लेके 150 तक चार्जेस करेगा वो। तो आप इसको आराम से ठीक कर सकते हैं। बस आपके पास एक स्क्रू ड्राइवर और एक आयरन होना चाहिए, तो आप आसानी के साथ अपने मोबाइल का रिंगर, माइक या फिर कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम हो तो वो आसानी से वीडियो देखकर सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों इसको मैं आराम से छील लूँगा एक कटर की मदद से। यहाँ पे आप इसको, इसकी वायर टूटी हुई थी तो अब हम इसको आराम से कटर की मदद से इसको इस तरह से छील लेंगे। ये आप देख छीलने के बाद इस पे पेस्ट लगा के इसको अच्छे से सोल्डरिंग कर लेंगे। सोल्ड करना है जिससे कि ये अच्छे से मजबूती के साथ इसमें जो है रिंगर है सोल्ड हो जाए। जब आप तो इस तरह से आप सुनाई देता है आयरन तो होना चाहिए किसी सेट में, इसकी मदद से और एक छोटे मोटे जितने भी काम आती है वो अलग अलग होते हैं। लेकिन जितने भी चाइना की जो सेट होते हैं के काम आप आराम से कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये सिर्फ एक ही रिंगर होता है, दोनों का काम स्पीकर के प्लस पॉइंट रिंगर करता है। तो आपको बस यही चेंज कर देना है। वाला जो तार है वो जोड़ दिया है, यहाँ पे हो जाएगी। आपको अगर स्पीकर के पॉइंट जो देखिए दूसरा वाला जो रेड वाला वायर है, प्लस का वायर, वो टूटा हुआ था, तो उसको मैंने दोबारा से छील के यहाँ पे अच्छे से इसको सोल्ड कर देता हूँ पेस्ट लगा के। तो ये अच्छे से यहाँ पे सोल्ड हो जाएगा। और दोस्तों, अगर आपको इसके पॉइंट्स ढूंढने में दिक्कत हो तो आपको देख लेना है, जहाँ पे स्पीकर के पॉइंट्स होते हैं वहाँ पे SPK लिखा होता है और एक जगह माइनस और एक जगह प्लस होता है। माइनस वाली जगह पे ब्लैक वायर लगाते हैं और जो प्लस वाली जो वायर है उस पर रेड वाली वायर को आपको सोल्ड कर देना है। तो आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी अगर मोबाइल के अंदर मदरबोर्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों, 99% जो प्रॉब्लम होती है वो स्पीकर ही चेंज करने से ठीक हो जाती है, या फिर इस तरह से स्पीकर का अगर कोई वायर टूटी हुई है या फिर पानी जाने की वजह से कार्बन आ गया है तो उस वजह से भी ये स्पीकर काम करना बंद कर देता है। तो आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे माइक को भी रिसोल्व कर दिया है, क्योंकि वहाँ पे भी कार्बन जमा हुआ था, उसकी वजह से साउंड क्वालिटी में थोड़ा सा असर पड़ता है, इसलिए। तो यहाँ पे हम इसको पैक करने वाले हैं। जैसे हमने खोला था उसी तरह से हमने इसको पैक कर दिया है। देखिए इस तरह से रिंगर को आपको इस तरह से देखिए पलट के रखना है पीछे की जाली की तरफ खुला हुआ, क्योंकि बहुत से लोग उल्टा रख देते हैं तो साउंड बहुत ही हल्की आती है। तो ये मैंने रख दिया है। अब हम इसकी जो
प्लास्टिक की जो हमने इसके ऊपर से उतारी थी, आपको ठीक उसी तरह से इसको पैक कर देना है, कुछ इस तरह से। दोस्तों अगर आप ये नहीं लगाएंगे इस पे तो यहाँ पे आपकी जो जब आप कॉल करेंगे तो कॉलिंग के दौरान जो ईयर स्पीकर में आवाज़ आती है वो बहुत ही कम आएगी, क्योंकि सारी जो साउंड है वो पीछे ही पास हो जाएगी जाली के थ्रू। तो आगे आने के लिए इसको जो है दोस्तों, ये जो मैंने लगाया है डिस्प्ले के पीछे, उसकी मदद से ये आवाज़ जो है एक ही जगह पे आपके एयर स्पीकर में आ जाती है। तो यहाँ पे मैं ऑन करके दिखा देता हूँ दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी साउंड चालू हो गई है। अब मुझे साउंड चेक कराने की ज़रूरत नहीं है, फ़ोन ऑन होने के साथ ही इसकी जो रिंगर की ओरिजिनल रिंगर की आवाज़ है वो आ गई है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने चाइनीज़ फ़ोन की या फिर और भी कीपैड मोबाइल फ़ोन के जो स्पीकर होते हैं वो रिपेयर कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। और जो नए टेक्नीशियन है वो भी इसको देख के सीख सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप पे जो मोबाइल फ़ोन आते हैं रिपेयर होने के लिए, उसमें जो दोस्तों प्रॉब्लम होती है टच और डिस्प्ले को हटाकर बाकी जो प्रॉब्लम्स होती है वो देखो 80% यही प्रॉब्लम्स होती है। माइक, स्पीकर, रिंगर, चार्जिंग जैक और कीपैड प्रॉब्लम, इसी तरह की प्रॉब्लम होती है। तो आप उसको आसानी से ठीक कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।